गर्मी के इस मौसम में अगर आपका कूलर काम करना छोड़ गया है तो हम आपके लिए कूलर की कीमत में एसी लेके आ गए हैं। ये है हाफ टन का इन्वर्टर विंडो एसी, जिसका बिजली का खर्चा एक कूलर से कम और प्राइस भी एक कूलर से कम है। ये आपके 10x10 10x12 रूम साइज के लिए जबरदस्त है। बिजली का खर्चा बहुत कम है, फिटिंग बहुत आसान है। ये इतना हिस्सा इसका विंडो के अंदर आ जाता है, बाकी हिस्सा विंडो से बाहर चला जाता है। सर्विस के लिए ये इसका फिल्टर दिया होता है, फिल्टर खोलें वॉश कर दें। अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो 22,500 रुपए से हमारे पास प्राइस स्टार्ट हो रही है। इसमें आपको हमारे पास मैनुअल मॉडल भी मिल जाएंगे, टच पैनल वाले मॉडल भी मिल जाएंगे। तो जो भी भाई ये लॉट वाले एसी खरीदना चाहते हैं, स्क्रीन पे आपको हमारा राब्ता नंबर शो हो रहा है, इस नंबर पे राब्ता करें, शॉप विजिट करें या ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवाएं।